हेलो दोस्तों, मेरे YouTube चैनल के आज के प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ रति अग्निहोत्री। तो गाइज़, आज मैं फिर से एक नए तरीके का वीडियो बना रही हूं। मतलब इस तरीके का वीडियो मैंने काफ़ी समय से नहीं बनाया है। तो जब मैंने चैनल की शुरुआत की थी तो मैं ज़्यादातर अधिकतर कविता से रिलेटेड, मतलब अपनी ओरिजिनल पोइट्री की कॉम्पोजिशंस या फिर इसी से संबंधित वीडियोस डालती थी। और कोरोना के टाइम में ऐसे ही मैंने चैनल की शुरुआत की थी। तो कोई इसमें कोई बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं कि थॉट नहीं गया था कि कोई स्ट्रैटेजी बनानी है, किस तरीके के वीडियोस डालने हैं। तो रचनात्मकता के माध्यम से जो कुछ भी मैं, या तो जो कविताएं लिखती थी या जो मेरी किताबें प्रकाशित हैं उनकी कविताएं शेयर करना, या कविताओं से रिलेटेड मैं इसमें ज़्यादातर कंटेंट डालती थी। तो हालांकि रिसेंटली मैं इसको थोड़ा सा ऑर्गेनाइज तरीके से कर रही हूँ और बुक रिव्यूज़ वगैरह और कविता से रिलेटेड जो सीखने की चीज़ें हैं उस तरीके के वीडियोस ज़्यादा डाल रही हूँ। लेकिन रिसेंटली मुझे एक वीडियो पे बहुत कमेंट्स आए हैं, जो कि मेरा पुराना वीडियो है, जिसमें मैंने मशहूर अंग्रेज़ी जो कवि रह चुकी हैं, लेखक सिल्विया प्लैथ, आप में से शायद बहुत सारे लोग उनके बारे में जानते भी होंगे। सिल्विया प्लैथ की एक बहुत ही फेमस पोएम है अ मैड गर्ल्स लव सॉन्ग। तो मैंने अ मैड गर्ल्स लव सॉन्ग का यूं ही हिंदी अनुवाद किया था और उस वीडियो में मैंने प्रस्तुत किया था। तो वीडियो लकीली मेरे लिए लोगों को बहुत पसंद आया। तो सबसे पहले तो उन सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने मेरे अनुवाद को सराहा और बहुत पसंद किया। और मुझे उसमें रिक्वेस्ट भी आई कि इस तरीके का एक और वीडियो किया जाए, यानी एक और मशहूर कविता को लेकर, प्रसिद्ध कविता को लेकर उसका अंग्रेज़ी से हिंदी में अनुवाद किया जाए। तो बहरहाल कल मेरे पास कुछ समय था और काम कम था, तो मैंने एक और फेमस इंग्लिश पोएम का अनुवाद किया और आज मैं वही अनुवाद आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। तो इंग्लिश पोएम तो नहीं, ये जिस कविता का मैंने अनुवाद किया है वो मूल रूप से स्पेनिश में लिखी गई है। और चूंकि स्पेनिश भाषा तो मुझे नहीं आती, इसलिए मैंने जो अनुवाद किया वो इसके अंग्रेज़ी संस्करण का अनुवाद मैंने किया। तो एक बहुत फेमस पोइट रहे हैं, मैक्सिकन पोइट ऑक्टावियो पाज, आप में से शायद कुछ लोग उनके बारे में जानते होंगे। तो आज से नहीं, ऑक्टावियो पाज की कविताएं, यानी कि जो इनका अंग्रेज़ी अनुवाद है, जो कि आसानी से इंटरनेट पर उपलब्ध रहते हैं, ऑक्टावियो पास की कविताएं मैं काफ़ी समय से पढ़ती आ रही हूँ। उनकी कविताएं मुझे बहुत पसंद हैं। बहुत ही जो एक जिसे कहते हैं कि जो ह्यूमन इमोशंस की, मानव अनुभूतियों की जो बारीकियाँ होती हैं उनको बहुत अच्छे से कैप्चर करते हैं और बहुत ही फिलोसफिकल अंडरटोन्स होती हैं ऑक्टावियो पास की कविताओं की। और जिसे कहते हैं आप एक तरीके से बहुत मेटाफिजिकल, एक स्पिरिचुअल सा एलिमेंट भी इनकी कविताओं में होता है, जिसमें जैसे कि मैंने कहा कि जो मानव अनुभूतियाँ होती हैं, बहुत अनयूजुअल मेटाफर्स लेते हैं और बहुत ही अनयूजुअल तरीके से मानव अनुभूतियों को, ह्यूमन इमोशंस को ये एक्सप्लोर करते हैं। तो ऑक्टावियो पास की अगर बात करें तो ऑक्टावियो पास, जैसे कि मैंने कहा, मैक्सिकन पोइट हैं, बहुत फेमस, लेकिन ये पोइट और डिप्लोमैट दोनों थे। तो भारत से भी इनका बहुत अभिन्न, भारत से इनका बहुत गहरा संबंध रहा है। 2 बार इनकी एज अ डिप्लोमैट भारत पोस्टिंग हुई थी। एक बार तो ये एम्बेसडर के रूप में भारत में कार्यरत रहे काफ़ी वर्ष तक, तो एक बार एक सीनियर डिप्लोमैट के रूप में। तो ऑक्टावियो पास के बारे में ये भी कहा जाता है, और इस पर आपको बहुत से लेख और बहुत सी एनालिसिस मिल जाएंगी, कि इनकी जो राइटिंग्स हैं, चाहे वो कविताएं हैं या फिर जो इनकी दूसरी राइटिंग्स हैं, वो इंडियन फ़िलासफ़ी से, हिंदू फ़िलासफ़ी से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थी, प्रभावित थी। बल्कि इन्होंने एक ऐसे भी लिखा था जिसमें जो भारतीय फ़िलासफ़ी है उसको लेकर बहुत सारी चीज़ें जिसमें पाई गई हैं। तो खैर, अब ये तो एक अलग डिस्कशन हो जाएगा, लेकिन जिस कविता का मैंने अनुवाद किया है ऑक्टावियो पास की, वो अनुवाद हम सुन लेते हैं। और जो इसका इंग्लिश संस्करण जो उपलब्ध है, इंटरनेट पे आपको आसानी से मिल जाएगा, उसका टाइटल है एज वन लिसन्स टू द रेन। तो इस कविता का हिंदी अनुवाद, ऑक्टावियो पास की स्पैनिश कविता जिसका इंग्लिश जो संस्करण उपलब्ध है, उसका टाइटल है एज वन लिसन्स टू द रेन। आपसी सुरों के संगम की, आपसी सुरों के संगम की बारिश में चलो हो जाए अब सराबोर। जहां चेतना का रहे न कोई और न छोर। तुम मुझे ऐसे सुनो, तुम मुझे ऐसे सुनो जैसे कोई बारिश को सुनता हो। बहुत अधिक तन्मयता से नहीं, लेकिन बिल्कुल बेखबर होकर भी नहीं। मंद मंद सी पदचाप, कुछ हल्की सी बूंदा बांदी। मंद मंद सी पदचाप, कुछ हल्की सी बूंदा बांदी। पानी हवा के पंखों पर, पानी हवा के पंखों पर तैरता हुआ
और हवा समय का शंखनाद सी करती हुई। दिन कुछ जाता हुआ, रात मंद मंद दस्तक देती सी। स्मृति के कोनों पर धुंध की नक्काशी, स्मृति के कोनों पर धुंध की नक्काशी, समय की नक्काशी। उस मायावी सड़क के घुमावदार मोड़ पर तुम मुझे ऐसे सुनो जैसे कोई बारिश को सुनता है। बिन सुने मेरे लफ्जों की पदचाप सुनो, बिन सुने मेरे लफ्जों की पदचाप सुनो। अपनी अंतर्दृष्टि के संगीत से पंचनाभूतियों के संसार में रसमग्न हो। तुम मुझे ऐसे सुनो जैसे कोई बारिश को सुनता है। बारिश की बूंदें, बारिश की बूंदें, हल्की हल्की पदचापों का मध्यम संगीत और शब्दों का सकुचाता सा कलरव। बारिश की बूंदें, हल्की हल्की पदचापों का मध्यम संगीत और शब्दों का सकुचाता सा कलरव। शब्द हवा और पानी, हवा और पानी। शब्द रुई के फाहों से हवा में तैरते हुए भाषा के अस्तित्व से सर्वथा अनभिज्ञ होने और बनने का शाश्वत चिंतन। दिन महीने साल गुजरते हुए समय किसी पंछी सा उड़ता, समय किसी पंछी सा उड़ता और उसकी धरती पर जमा गहरा अवसाद, और उसकी परतों पर जमा गहरा अवसाद। तुम मुझे ऐसे सुनो, तुम मुझे ऐसे सुनो जैसे कोई बारिश को सुनता है। गीली रेती, गीली रेती, कंचन सी चमकती हुई भाप, कभी उठती कभी गिरती हुई। रात करवट ले मेरी तरफ रुख करती है। तुम भी हो और महज भाषा का एक टुकड़ा भी। तुम भी हो, रात का एक मुखौटा भी। तुम भी हो, तुम्हारे वो केश और तुम्हारे अस्तित्व की लयात्मक कौंध, जिसमें कोई हड़बड़ी नहीं, होड़ नहीं कुछ साबित करने की। तुम सड़क पार कर मेरे मन मस्तिष्क में प्रवेश करती हो। मेरी आंखों के वीराने में, मेरी आंखों के वीराने में पानी की संगीतमय छाप सी। तुम मुझे ऐसे सुनो जैसे कोई बारिश को सुनता है।